दोस्तों, मेरे पास इतने रुपए नहीं हैं कि मैं यह चीज खरीद सकता हूं। तो दोस्तों, मैं आज घर पर ही कुछ ऐसा चीज बनाने वाला हूं जिसे देखकर आप भी चौंक जाएंगे। पर उसे देखने से पहले दोस्तों, आप लोग तो नाचने वाली लड़कियों को भर भर के लाइक करते हैं। आज देखते हैं कि कौन कौन अपनी मां के लिए इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेगा। और जाते जाते कमेंट में आई लव यू मां जरूर लिख देना। तो दोस्तों, हमने यह अनोखा चीज बनाया है। अगर आपको इस अनोखे चीज का नाम पता है तो हमें आप कमेंट में बता सकते हैं।